नमस्कार जी, हिंदी साहित्य सागर में आप सबका स्वागत है। मैं हूं सुनीता तदगुर और आज मैं लेके आई हूं राजीव कुमार भृगु जी की कुछ रचनाएं। तो शुरू करती हूं उनके एक गीत के साथ, जीवन चलता जाए। इत आए उत जाए जीवन, कोल्हू बैल चलाए, चलते चलते बीता जीवन, पहुंच कहीं ना पाए, कोल्हू बैल चलाए। धूप छाँव आती जाती है, आशा दीप जलाती, कभी फूल सम हंसती रहती, कभी शूल ले आती। धूप छाँव सुख दुख दो पहिए, जीवन ढलता जाए, कोल्हू बैल चलाए। नदिया के दो और किनारे, दोनों पर मेला है, सुख से सबका गठबंधन है, दुख निपट अकेला है। तूफानों में जीवन नैया, चप्पू रोज चलाए, कोल्हू बैल चलाए। चूल्हा जब फाका करता है, कितने घर जलते हैं, भूखा पेट मांगता रोटी, हाथ पाप करते हैं। है लाचारी बच्चों को भी, भूखा कौन सुलाए, भूखा कौन सुलाए, कोल्हू बैल चलाए। आशाओं ने मन के आगे कितने जाल बिछाए, हंसना भी तो मजबूरी है, पेट का हाल छुपाए। समय बड़ा बलवान हुआ है, अपना खेल दिखाए, अपना खेल दिखाए, तो कोल्हू बैल चलाए। कोई मन का सौदागर है, कोई होता तन का, जग में सभी सौदागर हैं, तन का मन का धन का। भूख पेट की कितनी निष्ठुर, कोड़ी हाट बिकाए, कोल्हू बैल चलाए, कोल्हू बैल चलाए। बहुत ही खूबसूरत जी। तो अब इनकी अगली रचना जो है वो बसंत पंचमी के लिए है। तेरी मेरी प्रीत। इन मादक लहरों के जैसे तेरी मेरी प्रीत नहीं है, जन्मों जन्मों का बंधन है, 4 दिवस की रीत नहीं है। हमने प्यार समेटा इतना, अब ये घर उपवन लगता है, त्याग समर्पण भरे नीड़ का, हर दिन का पावन लगता है। प्रेम भरे दो मन मिल जाएं, इससे बढ़कर जीत नहीं है, केवल सुमन सुगंधित हमने तोड़े नहीं किसी उपवन से। पथ पर शूल मिले जितने भी, स्वीकार किए पूरे मन से। सुख दुख बिना समेटे मन में, बनता कोई गीत नहीं, घर को मंदिर सा करने के सारे यत्न किए हैं हमने। श्रम की पावन आहुति देकर सारे हवन किए हैं हमने। एक नीर के हम दो पंछी, हमसा कोई मीत नहीं है, हमसा कोई मीत नहीं है। बहुत ही खूबसूरत है जी। इनकी अगली रचना, चले तुम कौन डगर। भूल गए मर्यादा अपनी, भूले अपना चाल चलन है, मुझे कहाँ तुम किस पथ निकले, जिस पर भावों की फिसलन है। यूं ही मूल्य नहीं बनता है, यूं ही नियम नहीं ढलते हैं, शीश कटा देते हैं अपना, इस पथ पर जो भी चलते हैं। अपना धर्म निभा जाते हैं, सीख नहीं सिखला जाते हैं, पा जाते अमर तव दीप वो, धर्म राह में जो जलते हैं। जो भटका है अपने पद से, समझो उसको यह विचलन है। प्रेम छुपा बंसी की धुन में, प्रेम कहे तू राधा बन जा, प्रेम कहे मीरा बन जाऊं, प्रेम कहे तू सीता बन जा। प्रेम अनोखी एक डगर है, और नहीं खाला का घर है, प्रेम कहे मैं चलूं साथ में, अहम छोड़ दे रीता बन जा। प्रेम अमर है, प्रेम अटल है, प्रेम हृदय का मधुर मिलन है। तुमने कैसे मान लिया है, प्रेम बसा है परिधानों में, प्रेम धरा का अमर तत्व है, प्रेम छुपा है बलिदानों में। जिस पथ पर तुम चल निकले हो, वह खाली दीवानापन है, देहों का व्यापार नहीं है, लुक्का छिपी उद्यानों में। प्रेम हृदय का मधुर मिलन है। बहुत ही खूबसूरत जी। तो इनकी अगली रचना एक गज़ल है। उतरने का हुनर सीखो, न बहको इन हवाओं में, कभी ठहरो रुको पल भर, किसी की इन निगाहों में। तुम्हें मालूम हो शायद शजर सूखा है ये कैसे, बहुत गहरा असर होता किसी की इन कराहों में। बहुत अनमोल दौलत है जिसे हम प्यार कहते हैं, लिपट कर तुम ज़रा देखो तड़पती माँ की बाहों में। उजाले ढूंढते फिरते बिता दी जिंदगी हमने, जलाया ही नहीं दीपक अंधेरी हमने राहों में। बहुत कहते थे तुम हमसे, तुम्हारे हैं, लुटा फिर भी मेरा सब कुछ तुम्हारी ही पनाहों में। जिन्हें हमसे रही नफ़रत, उन्हें दिल का जान से चाहा, हमारी ज़िंदगी गुजरी हमेशा इन गुनाहों में। मिली जो भी सजा भृगु को, नहीं अफसोस है उसका, मेरे अपने रहे शामिल सभी तेरे गवाहों में। बहुत ही खूबसूरत रचना जी। इनकी रचना अगली जो है उसका शीर्षक है हम बलिदानी वीर। मांग रहा बलिदान देश जब,
आज़ादी के मूल मंत्र से लिखती हमने अमर कहानी। हम बलिदानी वीर धरा के, जिनके हाथ लगी थी मेहंदी, मधुर मिलन की उस बेला में दुल्हन से हमने कह दी, रोई सेज सिसकियाँ देकर, थमा नहीं नैनों का पानी। ढूंढ रही हो इतिहासों में, नहीं हमारा नाम मिलेगा, तमगे मिले शौर्य के उनको, दूषित जिनका काम मिलेगा। हमको दीपक बन जलना है, तूफानों से हार न मानी। जिसने नहीं किया था जोहर, वो सतवंती नार हो गई, रही सदा जो रणवासों में, पूजा की हकदार हो गई। कौन याद रखता है उसको, दे दी जिसने भरी जवानी। लिख दिए गान, दे दिए प्राण, भारत माँ की जय जय गाई। जिनके बलिदानों के कारण हमने ये आज़ादी पाई। अमर तिरंगा राष्ट्रगान की, दे दी हमको अमर निशानी, दे दी हमको अमर निशानी। बहुत ही खूबसूरत है जी। अगला इनका गीत है नवरुत बसंती। मेरे पग उठते अकस्मात, बढ़ते जाते हैं उसी ओर, भीनी भीनी सी ये सुगंध खींची जाती है उसी ओर। ये कैसी मादकता छाई, लगता रुत बसंती आई। खुल गए केश, उड़ गया चीर, जब चली झूम कर पुरवाई। लगता है पुष्प खिला कोई, भौरी करते हैं मधुर शोर। ये कैसा अद्भुत सम्मोहन, विचरण करती नवबाला सी, धीरे धीरे पग धरती है, चलती लगती मधुशाला सी। मनमोहक सा आकर्षक है, मन चला बांध कर मयन डोर। तन भी कोमल मन भी कोमल, है नमन तुम्हारे मधुरस को। चलते चलते वो प्रेम पथिक, रुक जाता है पर बरबस हो। तेरे नैनों के सागर में वो डूब गया, ना मिला छोर। नहीं लगी समाधि भंग हुई, जाने तब कितने छूट गए। बिखरे ना हाथ लगे मोती, जबकि माला से टूट गए। मन ऐसे झूमा बिन सावन, जैसे नाचे है कहीं मोर। सूरज भी नभ में ठहर गया, सहमी सहमी सी पवन चली। ये यौवन भरी दोपहरी सा, ना सुबह हुई ना शाम ढली। सृष्टि का हर एक नियम पल में, बस टूट गया ना चला जोर। बहुत ही खूबसूरत जी। इनका अगला गीत एक स्वप्न हो तुम। नित नए सपने दिखाती वो हसीन सी रात हो तुम। आस का दीपक जला दे वो हसीन जज्बात हो तुम। उठा रहा तूफान कोई, आ रही हो पास मेरे। खिल रहे हैं फूल कितने, लग रहे थे उदास चेहरे। जो बुझा दे प्यास मन की, वो हसीन बरसात हो तुम। आस का दीपक जला दे वो हसीन जज्बात हो तुम। आज छत पर आ गया है आस का मेरी सितारा। पा गई है नाव फिर डोलती फिरती किनारा। भूल बैठा था जिसे मैं, वो हसीन सी बात हो तुम। आस का दीपक जला दे वो हसीन जज्बात हो तुम। ये खुशी मुझको मिली है आज फिर से, ये अचानक। तार मन के बज उठे हैं झनझना कर फिर अचानक। ढूंढता फिरता था जिसको, वो हसीन सौगात हो तुम। आस का दीपक जला दे वो हसीन जज्बात हो तुम। बैठ जाओ पास मेरे, अब न जाना मुझसे दूर। लौट कर आता नहीं है, बीत जाता जो जमाना। फिर कभी आए न आए वो हंसी आघात हो तुम। आस का दीपक जला दे वो हसीन जज्बात हो तुम। बहुत ही खूबसूरत जी। मेरा गीत मेरी प्रीत शीर्षक है इस अगले गीत का। मेरा गीत तुम्हारे स्वर में ढल जाए तो गीत कहूँगा। मेरा गीत तुम्हारे स्वर में ढल जाए तो गीत कहूँगा। जो बसती है मेरे मन में, वो मूरत कितनी पावन है। श्वेत वसन में घोंसी कोमल, सावन सिरुत मन भावन है। मेरा प्रणय निवेदन उसको, भा जाए तो प्रीत कहूँगा। अधरों से अधरों की भाषा, नयनों से नयनों की ज्योति। मूक शब्द जो वर्णित करते, प्रेम ग्रंथ की भाषा होती। मेरे मन से तेरे मन तक जो पहुँचे, संगीत कहूँगा। तोड़ सको यदि जग के बंधन, तब आना तो मन के द्वारे। तीव्र वेग में प्रेम नदी के, बह जाने दो कठिन किनारे। यदि हाथ ना छोड़ा तुमने, उसे प्रेम की रीत कहूँगा। इतना भी आसान नहीं है प्रेम डगर पर चलते जाना। सब कुछ सहना कुछ ना कहना, बहुत कठिन है प्रीत निभाना। दुर्गम पथ है कठिन लक्ष्य है, पहुँच सके तो जीत कहूँगा। पहुँच सके तो जीत कहूँगा। बहुत ही खूबसूरत है जी। अगला इनका गीत निराशा छोड़ आगे बढ़। निराशा छोड़ आगे बढ़। निश्चय को डगमग न कर दे तेरे आंसू। निश्चय को डगमग न कर दे तेरे आंसू। घोर निराशा में न भर दे तेरे आंसू। पृष्ठ शेष है जो भरने हैं इतिहासों के, उत्तर शेष हैं अभी देने हैं उपहासों के।
तूने कैसे मान लिया है हार गया तू, दीप सदा जिंदा रखने हैं विश्वासों के। आज गया तो कल निकलेगा तेरा सूरज, तुझको नया सवेरा देंगे तेरे आंसू। ठोकर खाकर पथ जिसने भी छोड़ दिया है, आगे बढ़ता कदम राह में मोड़ लिया है। पाई है उसने ही मंजिल चलकर, जिसने पथ के कांटों से भी रिश्ता जोड़ लिया है। इन पथरीली राहों पर भी आगे बढ़कर तुझको नया सहारा देंगे तेरे आंसू। आंसू को पी ले तू अपना मीत बना ले, सांसों में रख ले तुझ इसको गीत बना ले। जिसे पराजय मान रहा है जीत वही है, ध्येय बना ले जीवन का तू प्रीत बना ले। तेरा साथ नहीं छोड़ेंगे विजय शिखर तक, तुझको निश्चित ले जाएंगे तेरे आंसू। बहुत ही खूबसूरत जी। अगली रचना इनकी प्रभु राम के लिए। जहाँ एक और अयोध्या दीपों से जगमगा रही है, भगवान राम की 14 वर्ष की वनवास अवधि पूर्ण हो रही है और वे माँ जानकी और प्रिय अनुज लक्ष्मण के साथ अयोध्या आगमन की तैयारी कर रहे हैं। वहीं वनवासी जन जो राम से बिछुड़ने का असहनीय दुख जिन्हें हो रहा है, उसी परिप्रेक्ष्य में इस गीत की रचना की है। राम वन से जा रहे हैं, हो गया वनवास पूरा, राम वन से जा रहे हैं। हो रहे वानर दुखी सब और मन घबरा रहे हैं। भाग्य ऐसा कब मिलेगा, कब चरण फिर से पड़ेंगे, कब दरस फिर से मिलेगा, कब नयन फिर से भरेंगे। सोच कर ये बात सारी अश्रु झरती जा रही हैं। हो गया वनवास पूरा, राम वन से जा रहे हैं। जानकी माँ का सुकोमल स्पर्श अब न पा सकेंगे, राम के पावन चरण अब और न अब पा सकेंगे। कर रही कलियां रुदन, सब फूल भी मुरझा रहे हैं। हो गया वनवास पूरा, राम वन से जा रहे हैं। कौन तारेगा अहल्या, शाप से भारी रहेगी, बीत जाएंगी सदी पर ताप की मारी रहेगी। पूछती फिर रहेगी, राम फिर कब आ रहे हैं। हो गया वनवास पूरा, राम वन से जा रहे हैं। नित्य आएंगे सताने फिर दशानन इस धरा पर, कौन अब राजा जनक बन हल चलाएगा धरा पर। राम को लाने भला अब कौन दशरथ आ रहे हैं। हो गया वनवास पूरा, राम वन से जा रहे हैं। बड़ी ही खूबसूरत। जय श्री राम, जय प्रभु राम जी की। एक रचना पुरानी डायरी से जिसका शीर्षक है 2 गज ज़मीन। एक बूढ़ी माँ लिए जा रही है लाश अपने बेटे की। एक बूढ़ी माँ लिए जा रही है लाश अपने बेटे की, गिरती हुई कांपती हुई हाँफती हुई भय से तलाशती हुई। 2 गज ज़मीन जहाँ लहू न गिरा हो किसी माँ के मासूम बेटे का, और जहाँ पहले से कोई लाश दफन न की गई हो। लेकिन इस लाशों की नगरी में ऐसी जगह तलाशना मूर्खता के अतिरिक्त कुछ भी तो नहीं, क्योंकि ना जाने कितने गुमनाम बेटे हैं जो अपनी मातृभूमि की गोद में लेटे हैं। वही चली जा रही है, चली जा रही है, बोझ में दबी जा रही है। लेकिन बस इतनी बड़ी ज़मीन पर 2 गज ज़मीन भी उसे नहीं मिलती जहां वह अपने बेटे को दफना सके। बहुत ही खूबसूरत मार्मिक रचना। अगली इनकी रचना शीर्षक है एक पाती। उसने लिखी मुझे जब पाती, ऊपर मेरा नाम लिखा। उसने लिखी जब मुझे पाती, ऊपर मेरा नाम लिखा। लिखकर मीठा सा संबोधन, नीचे ये पैगाम लिखा। ओ मेरे हृदय के स्वामी, कैसे हैं ढंग तुम्हारे। जब से दूर हुई हो मुझसे मौसम बेरंग हमारे। हाल अगर लिख दूँ मैं सारा, हो जाऊँ बदनाम लिखा। सभी काम घर के करके भी मिलते सासू के ताने। नित्य यही कहती रहती है, तू करती नए बहाने। मुझको नींद नहीं आती, एक रोग ये आम लिखा है। अब सावन आने वाला है, साड़ी तुम लेते आना। इस सावन है पहला झूला, मुझको अपने घर जाना। साड़ी महंगी लेकर आना, पूछे सखियाँ दाम लिखा है। बहुत ही खूबसूरत जी। मत पूछो तुम, अगले गीत का शीर्षक है। तुम कहते हो वो हंसता है, उसने दर्द छुपाया होगा। तुम कहते हो वो हंसता है, उसने दर्द छुपाया होगा। अश्रु पिए होंगे नैनों ने, अधरों से मुस्काया होगा। पनघट पर घनघोर उदासी छाई है, क्यों तुम क्या जानो पीर पराई क्या होती है। दर्द किसी का तुम क्या जानो, फूटी जब आशा की गगरी, कितना नीर बहाया होगा। उसके पास नहीं थी दौलत और प्यार की शर्त यही थी। प्रेम समर्पण और त्याग ने अर्थहीन सी बात कही थी। प्रेम भरी पायल जो टूटी, कितना शोर मचाया होगा।
पूछ रहे हो मत पूछो तुम, कौन जहाँ कितना कुलीन है, पूछो उस विधवा से, पूछो हर रिश्ता कितना मलिन है, पूछो इस बस्ती में उसने कैसे धर्म बचाया होगा, तुम कहती हो वो हंसता है, उसने दर्द छुपाया होगा। बहुत ही खूबसूरत जी। तो इनकी अगली रचना है चार चोर, जिसका शीर्षक है चार चोर रेलगाड़ी में चोरी किया करते थे। चार चोर रेलगाड़ी में चोरी किया करते थे, जेब काटने बक्सा चुराई किया करते थे। पुलिस भी तंग थी, इन जेब कतरों से हाथ नहीं आ रहे थे कई वर्षों से। खुफिया पुलिस अधिकारी ने योजना बनाई, गाड़ी में एक सीट रिजर्व करवाई। लड़की का भेष रखकर बैठ गए डिब्बे में, आगे चलकर चोर भी प्रविष्ट हुए डिब्बे में। एक बोला कुड़ी मालदार लगती है, दूसरा बोला कुड़ी तो जानदार लगती है, तीसरा बोला कुड़ी नज़ाकतदार लगती है, चोरों का सरदार बोला मोहब्बत लायक लगती है। इस तरह पहुंच गए इंस्पेक्टर के पास और बोले हम आपके रिश्तेदार हैं खास। इंस्पेक्टर साहब के हुस्न ने बेकाबू कर दिया, चोरों के सरदार ने कंधे पर हाथ रख दिया, धीरे धीरे हाथ नीचे सरकाया, इंस्पेक्टर से पंजा फंसाया और कहा छोड़ दिया जाए या उठा लिया जाए, बोल तेरे साथ क्या सलूक किया जाए। इंस्पेक्टर साहब को भी गुस्सा आया, चोर का पंजा जोर से दबाया। इंस्पेक्टर साहब बोले छोड़ दिया जाए या मरोड़ दिया जाए, बोल तेरे पंजे का क्या हाल किया जाए, छोड़ दिया जाए या गिरफ्तार किया जाए, बोल चोर के नाना तेरा क्या हाल किया जाए। चोरों के सरदार ने कहा रुपया दिया जाए या माल दिया जाए, बोलो रिश्वत में क्या क्या दिया जाए। अगर रुपया लिया जाए न पैसा लिया जाए तो बाइज्जत हम सबको बस छोड़ दिया जाए। इंस्पेक्टर साहब ने कहा ना रुपया लिया जाए ना पैसा लिया जाए, मुश्किल से हाथ आए हो गिरफ्तार किया जाए। वाह जी वाह, बहुत ही खूबसूरत चार चोर। तो अब इनकी एक और रचना है जो इन्होंने विजयदशमी के अवसर पर लिखी होगी, रावण और मैं, जिसका शीर्षक है पुतला पुतला रावण रावण हर पुतले में जान। पुतला पुतला रावण रावण हर पुतले में जान, राम खोजते घूम रहे हैं लेकर तीर कमान। गली गली हर मोड़ मोड़ पर हर चौराहे देख, चप्पा चप्पा कोना कोना रावण का गुणगान। तिनका तिनका कंकड़ कंकड़ कन कन में है राम, बस्ती बस्ती नगर नगर में रावण का मकान। भेष बदलकर रावण बैठा हर रिश्ते में आज, कैसी नारी कैसी बेटी नहीं सुरक्षित जान। लक्ष्मण भी तो आज न मिलते और नहीं हनुमान, इसीलिए तो कदम कदम पर सीता का अपमान। मोटी मोटी कंठी माला आभूषण परिधान, रावण इनमें मिल सकता है उसको तू पहचान। न्यायालय की सीढ़ी चढ़ते मुझे मिले थे राम, कुर्सी कुर्सी रावण बैठा कौन बचाए मान। गली गली क्यों खोज रहा है अपने दिल में झांक, मार कुंडली मन में बैठा रावण का अभिमान। मारो मारो सब कहते हैं मार सका ना कोई, पल पल रावण बढ़ता जाता जैसे हो दिनमान। बहुत ही खूबसूरत जी। अगली इनकी रचना चलो मेला चले। मेला एक लगा है भारी, खेल खिलौने बड़े ही न्यारे, मन को रोक ना पाओगे तुम लगते हैं सब बड़े ही प्यारे। चलो खरीदें ये लाला है, इनका पेट बड़ा भारी है, ये किसान है कंधे पर हल बैलों बीच खड़ा है, ये सैनिक बंदूक हाथ में सीमा पार निहारे। चलो चलें आगे भी घूमें मेला रंग बिरंगा है, वहाँ खड़े नेताजी देखो थामे हाथ तिरंगा है, उनके पीछे खड़ा भिखारी दोनों हाथ पसारे। मेला एक लगा है भारी खेल खिलौने न्यारे। चलो वहाँ पर चले देख लें भीड़ लगी है भारी, अपने तन को बेच रही है बेटी एक बेचारी, चढ़ी बांस पर नाच दिखाती भूखे तन से हारे। मेला एक लगा है भारी खेल खिलौने न्यारे। सब धर्मों के कैसे कैसे प्यारे ग्रंथ सजे हैं, अलग अलग दुकानें इनकी न्यारे साज बजे हैं, भला कौन इनको पढ़कर जो अपना भाग्य संवारे। मेला एक लगा है भारी खेल खिलौने न्यारे। बहुत ही खूबसूरत है जी। अब इनकी अगली रचना जो अंतिम रचना है, शीर्षक है जीवन धारा। कौन गुजरा है इधर से, कौन गुजरा है इधर से, आज जो फिर से अचानक हो गया मौसम गुलाबी, आज जो फिर से अचानक, आज फिर चंचल हवा का गात गीला हो रहा है, कंठ जो सोया हुआ था वो सुरीला हो रहा है।
गीत फिर गाने लगी है आज मन की मस्त कोयल, सांझ की चादर में लिपटा मन रंगीला हो रहा है। आ रही आवाज़ कोई दूर से फिर इस हवा में, नाचता मन का मयूरा आज यूं फिर से अचानक। मौन सा वातावरण है, मौन थी अभिव्यक्ति सारी, साधना में मौन साधक शांत सी अनुरक्ति न्यारी। प्रेम का संगीत मन में बज रहा था इस तरह से, गल रहे थे भाव मन के, लग रही थी विरक्ति प्यारी। बस मिलन की इस घड़ी में दोष किसको दें बताओ, मार दी कंकड़ किसी ने झील में फिर से अचानक। इस नदी के दो किनारे साथ दोनों चल रहे हैं, एक पर खुशियाँ अनेकों, एक पर दिल चल रहे हैं। भीड़ दोनों पर लगी है, भाव दोनों की अलग हैं, आस के झोंके हवा के जिंदगी को छल रहे हैं। ये दुखों की रात काली, यूं भला कब तक डसेगी, फिर जलेगा दीप कोई रात में फिर से अचानक। बहुत ही खूबसूरत जी। तो ये थी राजीव कुमार भृगु जी की कुछ रचनाएं। कैसी लगी आपको? कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। धन्यवाद जी।